किसी रेगिस्तान के बीच एक पथरीला पहाड़ था। इस पर ना तो कोई पौधा उगता, ना कोई जानवर और परिंदा रहता। सूरज से वो गर्मी पाता हुआ इसे ठंडा रखता। अगर उसे किसी के छूने का एहसास था तो वो थी बारिश या बर्फ। वो दिन रात आसमान पर आते जाते बादलों को देखता। उसे सूरज के आने जाने के रास्ते पता थे। वो चांद को निकलते और छुपते देखता। साफ शफाफ रातों में वो इधर उधर घूमते सितारे देखता। इसके सिवा देखने को कुछ नहीं था। फिर एक दिन एक छोटी सी चिड़िया आई। पहले तो वो पहाड़ के ऊपर चक्कर लगाती रही, फिर पहाड़ की एक चट्टान से टेक लगाकर गुनगुनाने लगी। पहाड़ को सरों की आवाज बहुत अच्छी लगी। इसको चिड़िया के छोटे छोटे पंजों का एहसास और उसके नर्म पैरों का छूना भी बहुत अच्छा लगा। तुम कौन हो? पहाड़ ने पूछा। मैं चिड़िया हूँ और मेरा नाम खुशी है। मैं बहुत दूर से आई हूँ। जब बहार आती है तो मैं अपना घोंसला बनाने के लिए अच्छी सी जगह तलाश करने निकल आती हूँ। बस थोड़ी देर आराम करके मैं उड़ जाऊंगी। क्या तुम तैर नहीं सकती? चिड़िया ने मना करते हुए कहा। जहाँ मैं घोंसला बनाती हूँ वहाँ हर तरफ हरियाली होती। यहाँ ना खाने को कुछ है और ना पीने को। तुम दोबारा आओगी? पहाड़ ने फिर पूछा। खुशी कुछ देर खामोश रही, फिर कहने लगी। मैं दूर तक सफर करती हूँ और रास्ते में कई पहाड़ों पर सुस्तती हूँ, लेकिन आज तक किसी ने मेरे आने जाने की परवाह नहीं की। मैं तुम्हारे पास जरूर आऊंगी, लेकिन सिर्फ मौसम बहार में तुम चली जाओगी। इसका तो मुझे दुख होगा, लेकिन जाकर दोबारा नहीं आओगी। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूंगा। चिड़िया ने कुछ सोच कर कहा। पहाड़ हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे, लेकिन चिड़ियों की जिंदगी बहुत मुख्तसर होती है। मैं अगर हर मौसम बहार में आई तब भी 2-4 मरतबा ही आ सीखूंगी, मगर मेरा वादा है कि मैं अपनी एक बेटी का नाम भी खुशी रखूंगी। जब मैं नहीं रहूंगी तो वो इगी और वो भी अपनी एक बेटी का नाम खुशी रखेगी। इस तरह हर मौसम बहार में एक खुशी तुम्हारे पास जरूर आएगी। ये कहकर खुशी ने अपने पर फैलाए और उड़ गई। पहाड़ उसे देखता रहा यहाँ तक कि वो आँखों से ओझल हो गई। इसके बाद साल हर मौसम बहार में एक छोटी सी खुशी पहाड़ के पास आती। इसकी किसी चट्टान पर आती बैठती और गीत गुनगुनाती। हर मर्तबा पहाड़ कहता, क्या तुम हमेशा के लिए मेरे पास रुक नहीं सकती? और हर मर्तबा खुशी कहती, नहीं ये मुमकिन नहीं, मगर अगले मौसम बहार में फिर आऊंगी। ये पहाड़ उदास हो जाता और शिद्दत से अगली बहार का इंतजार करता। इसी तरह नौ बहारें आईं और चली गईं। जब 100वीं बहार आई और खुशी के जाने का वक्त आया तो पहाड़ का दिल टूट गया। इसके सख्त पत्थरों में दरारें पड़ गईं। उड़ते उड़ते खुशी ने पलट कर देखा। पहाड़ के आंसू झरने बनकर बह रहे थे। अगले मौसम बहार में खुशी फिर गीत गाती आई, मगर इस मर्तबा उसकी चूंच में एक बीज था। खुशी ने वो बीज पहाड़ के सख्त पत्थरों के दरमियान बहते झरनों के पास दबा दिया। हमेशा की तरह इसने गीत गुनगुनाया। कुछ देर टेर और उड़ गई। पहाड़ के आंसू झरने बनकर बहते रहे, बीज से जुड़े निकले और आहिस्ता आहिस्ता पत्थरों में फैलने लगी। पत्थरों में दरारें पड़ी और जड़ों को उनसे पानी मिला। मिट्टी नरम हुई, इससे खुराक मिली। बीज से एक कोंपल फूटी और देखते देखते इसमें बहुत सी हरी नरम शाखें निकल आई। लेकिन पहाड़ को खुशी के जाने के सिवा किसी चीज का एहसास नहीं था। बीज से पौधे निकले। सख्त पत्थर नरम मिट्टी में तब्दील होने लगे और इस मिट्टी में घास फूल और पौधे फलने फूलने लगे। इन फूल पौधों की जड़ों ने पहाड़ के अंदर पड़ी दरारों को भरना शुरू कर दिया। पहाड़ का दुख कम होने लगा और उसको आसपास की बदलती दुनिया अच्छी लगने लगी। इसके बहते आंसू खुशी के आंसुओं में बदल गए। हर साल खुशी आती, बीज लाती और जब जब वो आती पहाड़ हंसता गुनगुनाता और झरने बहते। पहाड़ हरा भरा होता जाता। जब भी खुशी आती पहाड़ कहता, क्या तुम मेरे पास रह नहीं सकती? लेकिन खुशी यही कहती, नहीं, लेकिन मैं अगले साल फिर आऊंगी। कई साल और बीत गए। झरने दूर दूर तक बहने लगे। जहाँ तक नजर जाती हर चीज हरी भरी होती। हुआ के साथ उड़कर आने वाले कीड़े पत्तों में घर बनाने लगे। हरियाली और सब्जा देखकर जानवर दूर दराज से पहाड़ पर कर बसने लगे। फिर एक मौसम बहार सा आया कि खुशी आई और अपनी चूंच में बीज के बजाय तिनके लेकर आए। वो सीधी इस पेड़ पर गई जिसका बीज वो सबसे पहले लाई थी। उसने घोंसला बनाने के लिए तिनके शाख पर रखे और हल्के सरों में गाने की, मैं खुशी हूँ और तुम्हारे पास हमेशा रहने आई हूँ।